नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जसपाल सिंह और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल ट्रक ज्ञान पर। और हम आपको BS6 गाड़ी की इंजन की आवाज़ सुनाते हैं। चलिए हम गाड़ी को सेल्फ देते हैं। यहाँ पर देख सकते हो गाड़ी के इंजन की आवाज़। यहाँ पर देख सकते हो आप टाटा 1918 BS6 की बैजिंग। इस गाड़ी का फुल रिव्यू हमने हमारे मेन चैनल पर दिखाया हुआ है, तो यहाँ पर जाकर आप जरूर चेक करें। 18 फुट है सही, 17 फुट पार्टी बन होगी। यहाँ पर देखो सलेंसर, यहाँ पर सारे यहाँ पर देखो कपलर्स और सेंसर का काम यहाँ पर बहुत ही बारीकी के साथ टाटा ने किया हुआ है, वो जॉइंट किया हुआ है। पीछे LED लाइट्स यहाँ पर दी हुई हैं। ब्रेक लगाइए, ब्रेक। चलिए नहीं है LED ने बल्ब क्या इंडिकेटर देखिए, इंडिकेटर ही इंडिकेटर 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 पीछे चल ही नहीं है। लाइट बैक लाइट शू निकला हैगा।